मजेदार सा स्वीट कॉर्न सूप बनाने के लिए कॉर्न्स को ले लीजिए, कुछ को पीस लीजिए और कुछ को पूरा रहने दीजिए। आपके पास जो वेजिटेबल्स हैं उन्हें कट कर लीजिए, अदरक और हरी मिर्च भी काट लीजिए। पैन में पिसे हुए कॉर्न्स को डालिए, वेजिटेबल स्टॉक डालिए, अगर स्टॉक नहीं है तो पानी डालिए। इसमें अदरक और हरी मिर्च डालकर इसे एक उबाला आने दीजिए। फिर इसमें नमक, विनेगर डाल दीजिए और थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए। सभी कटी हुई सब्जियां डालिए, 5 से 7 मिनट के लिए उबाल लीजिए। इसे गाढ़ा करने के लिए इसमें कॉर्नफ्लोर की स्लरी डालिए, धीरे धीरे करके इसे डालिए। इसे भी 1 मिनट के लिए पका लीजिए। हरे प्याज के साथ इससे ऊपर से गार्निश करें और सर्व करें।